चिंटू ने एक तोता पाला और सोचा इसे बोलना सिखाऊंगा। रोज उसे पढ़ाता। हेलो, गुड मॉर्निंग, क्या हाल है? लेकिन तोता कुछ नहीं बोलता। परेशान चिंटू बोला, तू गधा है क्या? अगले दिन मेहमान आए। तोता जोर से बोला, तू गधा है क्या? सब हंस हंस कर लौटपोट हो गए। मम्मी बोली, कहां से लाया ये तोता? चिंटू बोला, पढ़ा लिखा नहीं था, पर अब टीचर बन गया है। छो, अब तोता घर का कॉमेडियन बन गया है। जो सुनो वही दोहराता है।